इस रोड रोलर के नीचे हम इस बाइक को डाल दे तो क्या होगा। ऐसा ही कुछ एक्सपेरिमेंट किया है क्रेजी XYZ ने, तो आइए देखते हैं इस वीडियो में। हमने बाइक को रोड रोलर के सामने खड़ी कर दी है। जैसे ही रोड रोलर बाइक के ऊपर चढ़ने की कोशिश करता है तो रोड रोलर का अगला टायर फिसल कर आगे चला जाता है, लेकिन रोड रोलर फिर से बाइक के ऊपर चढ़ने की कोशिश करता है और इस बार वह चढ़ भी जाता है। चैनल को सब्सक्राइब करो पहले, हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो, जल्दी दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक है। जैसे ही रोड रोलर बाइक के ऊपर चढ़ता है हमारी बाइक की पिस कर चटनी हो जाती है। तो गाइस आप देख सकते हैं कि हमारी गाड़ी पिसकर किसी काम की नहीं रहती, जिस कारण उसे छोटे हाथी में डालकर ले जाना पड़ता है। तो गाइस ऐसी और मजेदार एक्सपेरिमेंट वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बनता है।